सूर्य की रोशनी गांव के चौक को भिगो देती है। लंबी छायाएं डालती हैं जो हलचल भरे दृश्य के किनारों पर नाचती हैं। भोला शांतिपूर्ण नींद में लेटा है। जो शरारत होने वाली है उससे बेखबर। टिंकू चुपके से आगे बढ़ता है। उसकी आंखों में शरारती चमक होती है क्योंकि वह अपने अनजान लक्ष्य के करीब जाता है। एक चमकीला लाल रिबन, चंचल इरादे का प्रतीक, भोला की पूंछ पर धीरे से बंधा है। चमकीला रिबन अब भोलू की पूंछ के हर झटके के साथ झूलता है। धूप की पृष्ठभूमि के खिलाफ एक मूक शरारत। सूर्य का प्रकाश गांव के चौक को झिलमिलाता है। प्राचीन बरगद के पेड़ के नीचे प्रकाश में धूल के कण घूम रहे हैं। टिंकू करीब झुकता है, धीरे से भोलू के कान में फुसफुसाता है, उसे जागने का आग्रह करता है। भोलू भाई, उठो, तुम्हें आज विशेष मेहमान समझा जा रहा है। टिंकू फुसफुसाता है। भोलू उठता है। उसकी आंखें फड़फड़ाती हैं। भ्रम उसकी नींद भरी निगाहों को धुंधला कर देता है। नींद में? हाँ, भोलू बड़बड़ाता है, अपनी नींद से उठने के लिए संघर्ष करता हुआ। गांव का चौक इंतजार कर रहा है। एक खास दिन का वादा हवा में लटका हुआ है। जैसे ही भोलू जागता है, गांव के चौक में भोलू अपनी पूंछ पर बंधी लाल रिबन देखता है। उसकी आंखें चौड़ी हो जाती हैं। उसके अंदर डर की एक छलक उठती है। भोलू आश्चर्य से कहता है, यह शादी के रिबन जैसा दिखता है। क्या मुझे शादी के जुलूस में भेजा जा रहा है? वह चिंता से भरी आवाज में पूछता है। टिंकू ठहाके लगाकर हंसता है, जिसकी गूंज चौक में गूंजती है। भोलू गांव की गलियों में घूमता है। उसके हाथ में एक रंगीन रिबन फड़फड़ाता है। देहाती आकर्षण के बीच एक अकेला व्यक्ति। बच्चों ने भोलू को देखा। उनकी आंखें खुशी से चौड़ी हो गईं और उनकी सहज हंसी हवा में गूंज उठी। उनके छोटे हाथ एक साथ तालियां बजाते हैं, एक आनंदमय लय उनके मासूम छेछा के साथ। वाह भोलू भाई, क्या फैशन है, बच्चों ने कहा। उनकी आवाज गांव में गूंज रही थी, भोलू की साधारण खुशी का जश्न मनाते हुए। भोला गांव के चौक में खड़ा है। शाम की रोशनी उसके चारों ओर लंबी छाया डाल रही है। भोला के चेहरे पर समझ आई, यह सब टिंकू की शरारत थी। गुस्से का एक उछाल भोला को आगे बढ़ाता है। वह टिंकू को पकड़ने के लिए दृढ़ है। भोला चौक में दौड़ता है। उसकी निगाहें भागते हुए एक व्यक्ति पर टिकी हैं। पीछा शुरू होता है। भोला के कदमों की गूंज शाम के धुंधलके में गूंजती है। दृढ़ संकल्प उसके चेहरे पर अंकित, भोला टिंकू के करीब आता है। शाम ढलती है क्योंकि टिंकू की छोटी सी आकृति विशाल पेड़ पर चढ़ती है। उसकी हरकतें छाल के खिलाफ तरल हैं। टिंकू अपनी जगह ढूंढते हुए पत्तियों से फुसफुसाते हुए राज्य सुनता है और कुशल चाल से